शिकारी और शेर का बदला। एक बार की बात है, एक घना जंगल था जिसमें हर तरह के जानवर खुश खुश रहते थे। हिरण, बंदर, तोता और सबसे बड़ा और बलवान शेर सुल्तान भी। सुल्तान अपने बच्चों के साथ जंगल के एक कोने में रहता था। सुल्तान का एक छोटा सा शेर का बच्चा था, बिल्कुल मासूम और प्यारा। उसका नाम था शेरू। शेरू जंगल में कूद कूद कर सबसे दोस्ती करता था। उसे किसी से डर नहीं लगता था। लेकिन एक दिन जंगल में एक लालची शिकारी आया। उसका नाम था भीम। उसने सुना था कि जंगल में एक बड़ा शेर रहता है जिसका बच्चा बहुत सुंदर है। उसने सोचा, अगर मैं उस शेर के बच्चे की खाल ले जाऊं तो मुझे शहर में बहुत पैसे मिलेंगे। उसने झाड़ियों के पीछे जाल लगाया और शेरू को देखते ही तीर छोड़ा। शेरू धड़ से गिर गया। उसकी हल्की सी आवाज निकल पड़ी, मां। जंगल में एकदम सन्नाटा छा गया। थोड़ी देर बाद जब शेर सुल्तान वापस आया तो उसने अपने बच्चे को जमीन पर पड़ा देखा। उसकी आंखों से आंसू टपक गए, लेकिन अगली ही पल उसकी आंखों में आग भड़क उठी। मेरे शेरू को किसने मारा? उसकी दहाड़ पूरे जंगल में गूंज गई। सब जानवर डर गए। बंदर ने बोला, महाराज, एक आदमी था, हाथ में बंदूक थी, वह पहाड़ी के उस पार गया है। सुल्तान ने अपना बदला लेने का संकल्प लिया। रात होने पर शिकारी भीम अपने टेंट में सो गया। उसके पास बंदूक, मशाल और शेरू की खाल रखी थी। तभी जंगल से एक हल्की सी आवाज आई। भीम ने सोचा, कोई हिरण होगा, सुबह पकड़ लूंगा। पर अगले ही पल एक बड़े पैर ने उसके टेंट को चीर दिया। शेर सुल्तान उसके सामने था, आंखें लाल, दहाड़ से धरती हिल रही थी। भीम ने बंदूक उठाई, पर सुल्तान ने उससे पहले ही एक जोर का दहाड़ मारा। भीम का हाथ कांप गया, बंदूक गिर गई। सुल्तान ने उसे पकड़कर बोला, तूने एक मां के लाल को मारा था, आज एक बाप का गुस्सा देख। शेर ने उसे कुछ नहीं मारा, बस उसे जंगल के रास्ते के पास छोड़ दिया और दहाड़ कर बोला, जा और सबको कह देना, जंगल किसी का बाजार नहीं, यह हमारा घर है। भीम डर के मारे जंगल से भाग गया। उसने कभी वापस उस तरफ कदम नहीं रखा। उस दिन के बाद जंगल के सारे जानवर शांति से जीने लगे और सुल्तान हर शाम अपने शेरू की याद में आसमान की तरफ देखकर दहाड़ता था, जैसे कह रहा हो, मैं तेरे ऊपर हमेशा नजर रखता हूं मेरे बेटा। जंगल किसी के शिकार के लिए नहीं, सबके जीने के लिए बना है। जो प्रकृति को दुहक देता है उसे प्रकृति कभी माफ नहीं करती।